फाइनली दोस्तों मेरी बुलेट लग गई है और हम इसको चालू हैं, कारीगर लग गए इस पर और सर्विसिंग कर रहे हैं। ये देखिए आप लोग, भैया भी लग रहे हैं दोस्तों। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों आज आप लोगों को मैं दिखाता हूं कि आज दोस्तों मेरी बुलेट है, आज मैं उसको सर्विस कराने ले जा रहा हूं। और दोस्तों आज मैं उसको सर्विस कराऊंगा दोस्तों और मॉडिफाई भी कराऊंगा। आज मेरी बुलेट दोस्तों एक नंबर लगने लगेगी। आज मैं उसको मॉडिफाई कराऊंगा, सर्विस कराऊंगा दोस्तों। तो आज मैं अपने बुलेट को ले जा रहा हूँ सर्विस कराने दोस्तों। आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, ये रही मेरी बुलेट खड़ी इधर। और दोस्तों ये इधर बुलेट खड़ी है और ये देखिए ये बुलेट मेरी खड़ी है। और इसको जो है आज मुझे ले जाना है, काफ़ी दूर ले जाना है दोस्तों, सर्विस कराने बलरामपुर ले जाना है। तो इसका साइलेंसर इसका मैंने चेंज कर दिया है दोस्तों, ताकि मुझे पुलिस ना पकड़े। पुलिस पकड़ लेगी दोस्तों तो 10,000 रुपये का फाइन लगा देगी। तो इसलिए दोस्तों मैंने इसका साइलेंसर चेंज कर दिया है और इसको ले चलेंगे आज सर्विस कराने और वहीं से मॉडिफाई भी कराएंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों हमने हेलमेट वगैरह सब लगा लिया है, बस सब बुलेट स्टार्ट करके चल रहे हैं। देखिए दोस्तों हमने तेल लगा लिया है और अब हम लोग चल रहे हैं यहाँ बलरामपुर की तरफ। तो देखिए दोस्तों हम फाइनली पहुँच चुके हैं यहाँ पे रॉयल इनफील्ड एजेंसी पर। और ये भैया ले जा रहे हैं बुलेट सर्विसिंग के लिए और ये अंदर ले जाएंगे, देख सकते हैं आप लोग। और अंदर ले जाएंगे तो ये अंदर दोस्तों इस साइड से ले जाते हैं सर्विसिंग के लिए। और ये गाड़ी इधर चली आई है और यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पे अंदर लाए हैं। तो देखिए दोस्तों अंदर हम लोग पहुँच चुके हैं बिल्कुल फाइनली। ये देखिए यहाँ पर गाड़ी सर्विसिंग होती है, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे होती है सर्विसिंग। दोस्तों हम लोग पहुँच चुके हैं और यहीं पर भी भैया सर्विसिंग करेंगे। ये देखिए कितनी सारी बाइक यहाँ पर दोस्तों एजेंसी बहुत ही अच्छा है। ये बलरामपुर का एजेंसी है और यहाँ पे अच्छा काम होता है दोस्तों। सर्विसिंग के बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ और पूरा सर्विसिंग अपना जो भाई बढ़िया कर रहे हैं। तो भाई अपना बढ़िया करेगा एक नंबर दोस्तों। सर्विसिंग हो जाता है फिर उसके बाद मैं ब्लॉग आगे बनाता हूँ और अभी मैं बैठता हूँ। तो देखिए दोस्तों फाइनली गाड़ी का आधा काम हो चुका है, आधा काम हो चुका, बस थोड़ा सा काम बचा हुआ है। और देखिए दोस्तों कितनी सारी गाड़ियाँ इधर लाइन से आ गई हैं, आप देख सकते हैं। ये बलरामपुर का एजेंसी दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी अच्छा काम होता है। देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग बैठने की यहाँ पे व्यवस्था है। यहाँ पे उधर गाड़ी आपकी सर्विस होती है और यहाँ पे बैठने की व्यवस्था है। और आप बैठिए, उसके साथ में अगर जो साथी है आपको उसके साथ कैरम बोर्ड भी खेल सकते हैं। तो अभी मैं और जीजा कैरम बोर्ड खेलेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों हम और जीजा खेलने जा रहे हैं कैरम बोर्ड और खेलते हैं, इसके लिए मोबाइल मुझे बंद करना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं और जीजा कैरम बोर्ड खेल चुके हैं और ये रहा बिल दोस्तों मैंने पे कर दिया है। अब जा रहे हैं बाइक के पास और वहीं चलेंगे और बाइक सर्विस हो चुकी है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये बाइक ढूंढते हैं और इधर आ रही है, आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पे। देखिए यहाँ पर बुलेट मेरी आ गई, यहाँ पर बाइक धुलेगा और ये धुले में बढ़िया से यहाँ सर्विस भी करते हैं और बाइक धुल के देते हैं दोस्तों। यहाँ पे अच्छा सुविधा है कि यहाँ पे सर्विस करते हैं बलरामपुर में और धुल के भी देते हैं और प्रॉब्लम है ऐसा नहीं दोस्तों। ये भाई अपना बढ़िया धुलेगा, बाइक को बढ़िया से धुलना बढ़िया से रख देता हूँ, मैं वीडियो बंद कर लेता हूँ। ये भाई धुलना अपना देखिए दोस्तों धुलने लगा है बाइक भाई। तो देखिए दोस्तों ये भाई ने धुल दिया है। भाई बोल
गई है। अब इसको घर लेके चलें दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, ये भैया ले जा रहे हैं बाहर बाइक को नीचे उतारने। देखिए बिल्कुल फिनिश हो चुकी सर्विस, गाड़ी वगैरह सब धुल दिया गया है और स्प्रे भी चैन पे मार दिया गया है। देखिए और तो फाइनली दोस्तों गाड़ी सर्विस हो चुकी है और दोस्तों अब हम लोग घर जा रहे हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, ये ब्लॉग दोस्तों यहीं तक रहने देते हैं। और अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों।